नेक्स्ट सेट ऑफ प्रॉब्लम्स कंसीडर करते हैं, दैट इज डिफरेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट फॉर द डिफरेंट इयर्स। प्रीवियस प्रॉब्लम्स मैंने जितनी भी कंसीडर किए, वेदर इट इज सिंपल इंटरेस्ट और इट इज कंपाउंड इंटरेस्ट, वहां पर मेरे पास में फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट था फॉर द फिक्स्ड इयर्स। ऑल्दो आई हैव कैलकुलेटेड द इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट, वो डिफरेंट सिनेरियो था, बट मेरा जो रेट ऑफ इंटरेस्ट था दैट वॉज फिक्स फॉर ईच एंड एवरी ईयर। यहां पर मैं कुछ प्रॉब्लम्स कंसिडर करूंगा जहां पर माई रेट ऑफ इंटरेस्ट changes with the number of the years, means as you can see it is different rate of interest for the different years. Kuch period ke liye kuch rate wo specify kar sakta hai, for other period he can specify other rates. Consider karte hain, samajhte hain ise ek set of problems se. He says that the rate of interest for first 2 years is 3% per annum. Next he says for the next 3 years it is 8% per annum, and for the period beyond 5 years it is 10% per annum. He says that the total interest received by the person is rupees 1520 as the simple interest for 6 years. What is the principal amount he deposited? Samajhte hain pehle ko question ko. What he says? He says that the rate of the interest for the first 2 years is 3% per annum. Pehle 2 saal ke liye mere paas mein rate of interest kitna hai? It is 3% per annum. So for first two years, the rate of interest, that is R, is equal to 3% per annum. Next he says that for the next 3 years it is 8% per annum. So I'm considering for next 3 years the R is defined as equal to 8% per annum. Then he says for the period beyond 5 years it is 10% per annum. पहले 2 साल के लिए 3% है per annum, next 3 साल के लिए 8% per annum, means ये पहले 5 साल के लिए उसने define कर दिया. For the period beyond 5 years, in 5 साल से अगर extra years में consider करता हूँ, what will be the rate of the interest? It will be 10% per annum. So I can say that for period beyond 5 years, rate of interest R will be equal to 10% per annum. Next, what he says that the total interest received by the person is rupees 1520 as the simple interest for the 6 years. टोटल जो रेट ऑफ उसे जो टोटल इंटरेस्ट उसको रियलाइज हुआ है, द टोटल इंटरेस्ट व्हिच इज एक्रूड एट द एंड ऑफ द 6 इयर्स, उसकी वैल्यू कितनी गिवन है, दैट इज इक्वल टू 1520 रुपीस. व्हाट ही इज आस्किंग, ही इज आस्किंग मी व्हाट इज द प्रिंसिपल अमाउंट डिपॉजिटेड, मींस ही इज आस्किंग मी द वैल्यू ऑफ द पी. तो कंसिडर करते हैं इस प्रॉब्लम को, फर्स्ट कंसिडरिंग द कन्वेंशनल अप्रोच और द ट्रेडिशनल अप्रोच, वेयर विल बी यूजिंग द स्ट्रेट अवे डायरेक्ट फॉर्मूला. अगर मैं बात करता हूं फॉर्मूला, आई विल बी यूजिंग इज सिंपल इंटरेस्ट इज इक्वल टू पी आर टी अपॉन 100, where the terms P, R, T have their meanings, means P is the principal, R is the rate of interest, and T is my time period. अगर मैं बात करता हूं for first two years की अगर मैं बात करता हूं, what will be the simple interest? Let us consider the simple interest for the first 2 years is denoted as SI 1. So मेरे पास में P कितना होगा, P is my amount deposited, rate of interest is 3%, time is 2 years upon 100, so this will be 6P upon 100. बात करता हूं फॉर नेक्स्ट 3 इयर्स, सो इट विल बी SI2 पी इंटू रेट ऑफ इंटरेस्ट, इट इज 8% पर एनम, टाइम पीरियड इज 3 इयर्स, डिवाइडेड बाय 100, सो इट विल बी 24P अपॉन 100. अगर बात करता हूं फॉर द सिंपल इंटरेस्ट, दैट इज फॉर द 6th ईयर, तो उसको मैं डिनोट करता हूं SI3 के लिए, पहले 2 साल के लिए, नेक्स्ट 3 साल के लिए मैं कैलकुलेट कर चुका हूं, मींस मैं पहले टोटल 5 साल की कैलकुलेशन कर चुका हूं. नाउ आई नीड टू डू द कैलकुलेशन फॉर द 6th ईयर. उसके लिए मेरे पास में रेट ऑफ प्रिंसिपल पी है, रेट ऑफ इंटरेस्ट इज 10%, ईयर मेरे पास में 1 साल है, डिवाइडेड बाई 100, सो इट विल बी 10P upon 100. What will be the total interest? It will be SI1 plus SI2 plus SI3. So the value will be equivalent to, so it comes out to be 6P upon 100 plus 24P upon 100 plus 10P upon 100. और उसकी value मुझे specially given है, it has been given to me as rupees 1520. So this will is equal to 1520. You can easily solve this equation to find the value of the P. This is 30P upon 100 is equal to 1520. This gets cancelled out, or you can say that the value of the, this is 1520, 30, this is 40P. This is 40B. So this will be 4 1s are 4, 3s are 12, 4 8s are 30, 30, 4 8s are 32, so that the value of the P is equal to rupees 3800. So you can see that the principal amount that is deposited is equal to rupees 3800.
So this was the conventional approach. यहाँ पर आपने equations form की and you have finally calculated the value of the principal amount. Now let us consider the same problem by the use of the smart approach, where we'll be calculating the effective rate of the interest in case of the simple interest. We have already seen how we calculate the effective rate of the interest in case of the compound interest. Now let us see how we calculate the effective rate of the interest in case of the simple interest. I know that कि simple interest की value हर साल मेरे पास में same रहती है. Simple interest मेरे पास में same रहता है. Why? Because the principal in each of the case remains the same. मैं जैसे-जैसे subsequent years consider करता हूँ, मेरे पास में जो base होती है interest calculate करने के लिए, my principal that remains the same. जो originally मैंने consider किया था first year में, वही मैं consider करूँगा second year में, वही consider करूँगा third year में and so on. So my simple interest for each year remains the same. अगर मैं बात करता हूँ एक साल की, what will be my simple interest rate? That is R. R percentage, and you can say that it will be, अगर मैं amount की बात करता हूँ, it will be R percentage of P. So this will be R percentage of P. दो साल की बात करता हूँ, total 2 years की, तो वो क्या हो जाएगा? 2R percentage. तीन साल की बात करता हूँ, 3R percentage. चार साल की बात करता हूँ, तो 4R percentage. वो मैं कब करता हूँ? जब मेरे पास में हर साल rate of interest same रहता है, R percentage. यहाँ पर मेरे पास में क्या है? Rate of interest is changing. Means अगर मेरे पास में n years के लिए rate of interest R1 है, तो I'll say that it will be n1 years के लिए अगर rate of the interest मेरे पास में R1 percent है, तो वो मेरे पास में क्या n1 R1. Next अगर n2 years के लिए मेरे पास में R2 percentage है, तो वो हो जाएगा n2 R2. Next मेरे पास में n3 years के लिए अगर R3 percentage है, तो it will be n3 R3 and so on. This will go so on. So this will be giving you the effective rate of interest in case of the simple interest. तो इसी concept पे based ये problem देखते हैं. He says that the rate of the interest for the first 2 years is 3% per annum. पहले 2 साल के लिए rate of interest कितना है? 3% per annum. पहले मतलब 3% is for per annum. तो 1 साल के लिए अगर 3% है और 2 साल के लिए ऐसा चलने वाला है, तो effective rate of the interest will be 6%. Next मेरे पास में क्या है? For next 3 years it is 8% per annum. Next 3 साल के लिए वो कितना रहने वाला है? It is remaining at 8% per annum. 8% per annum है और ऐसा 3 साल के लिए होने वाला है, तो effective rate of the interest will be 8 multiplied by 3, that is 24% plus 24%. ये पहले 2 साल के calculations थी, ये अगले 3 साल के लिए calculations थी. Means पहले 5 साल के लिए calculations मैं कर चुका हूँ. Next 6 साल के लिए मुझे calculation करनी है, तो उसने मुझे specifically एक statement given है, that is for the period beyond 5 years it is 10%. Means अगर मैं 6 year में enter कर रहा हूँ, what will be my rate of the interest? It will be 10%. So it will be 10%. That is for the 6th year. This is for 3 years, this is for 2 years, and 10% is for my 6th year. Basically, मैंने क्या किया? यही formula use किया है. N1 R1 plus N2 R2 plus N3 R3 and so on. N1 कितना है मेरे पास में? The value of the N1 is 2 and the value of R1 is 3. So that gives you 6%. N2 की value कितनी है? N2 is 3 and R2 is 8. So that gives you multiplication as equal to 24. अगर N3 की बात करता हूँ, that is only 1. Because 6th year मतलब सिर्फ 1 year की बात करूँ, value of R3 is equal to 10%. तो यहाँ value put कर दिया है, 1 into 10 is 10. So what will be your effective rate of the interest for the first 6 years? That will be 6% plus 24% plus 10%, which is equivalent to 40%. So total percentage mere paas mein kya hai? 40%. So I can say that for 6 years my effective rate of the interest is 40%. Aur wo 40% kya hai? That is my simple interest, aur uski value kitni given hai? That has been given as 1520. So 40% is equivalent to amount of rupees 1520. Aur agar main 100% dekhta hu to wo 100% kya hoga? That will be my principal amount. So 100% will be equivalent to 100 into 1520 divided by 40. All I have done is just the cross multiplication. So this value comes out equal to, this will be same as 3800. So again you get the same answer as you have calculated using the linear approach. जिसमें आपने steps form किए, हर year के लिए आपने calculation की using the formula, then finally add कर दिया to get your principal. यहाँ आपको basically क्या करना था? You have just needed to calculate the effective rate of interest. उसके basis पे आपने ये calculation की. So this shows that how much time you have saved. You have saved a lot of time, and this will be very helpful by solving a lot of questions in the competitive exams. Let us consider another problem. Question says that a person received rupees 2249.52 in 3 years by depositing a sum of money at compound interest. If the rate of the interest is 3% for the first year,
4% for the second year and 5% for the third year. Find the sum of the money deposited by the person. पहले समझते हैं what the meaning of the question is. He says that a person received rupees 2,249.52 in 3 years. Means this is the sum which the person is receiving at the end of the 3 years. Basically उसने क्या किया होगा? उसने start में कुछ money deposit किया होगा. At the end of the 3 years, that money that he has deposited वो mature हो गया होगा. Means उसे principal तो मिलेगा ही मिलेगा, जो money उसने deposit किया है वो तो मिलेगा ही मिलेगा. प्लस उसके अंदर कुछ इंटरेस्ट भी उसको एड अप करके मिलेगा. तो ये वो मेरे पास में वैल्यू है जो एड अप करके मिला है. सो दिस इज माय बेसिकली अमाउंट, दैट इज प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, दिस इज दैट वैल्यू. तो ये मेरा अमाउंट हो गया एंड दिस इज बीइंग रियलाइज्ड एट द एंड ऑफ द 3 इयर्स. 3 साल तक उसके ऊपर इंटरेस्ट भी लगा होगा. तो ये मेरे पास वो वैल्यू आ गई है. और उसके अंदर इंटरेस्ट कैसे मेरे पास में लगा, उसका उसने मेरे पास में बाइफर्केशन दे रखा है. बाय डिपॉजिटिंग अ सर्टेन सम ऑफ द मनी एट द कंपाउंड इंटरेस्ट. इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो मुझे गिवन है, दैट इज द इंटरेस्ट इज माय कंपाउंड इंटरेस्ट, इट इज नॉट माय सिंपल इंटरेस्ट. और इंटरेस्ट की उसने बाइफर्केशन कैसे दी है, ही सेइंग दैट इफ द रेट ऑफ द इंटरेस्ट इज 3% फॉर द फर्स्ट ईयर. पहले साल में व्हाट इज द रेट ऑफ द इंटरेस्ट, इट इज 3%. नेक्स्ट साल में इट इज 4% फॉर सेकंड ईयर. नेक्स्ट ईयर में द रेट ऑफ द इंटरेस्ट इज 4% एंड इट इज 5% फॉर द थर्ड ईयर. थर्ड ईयर में व्हाट इज द रेट ऑफ द इंटरेस्ट, इट इज 5%. अभी तक मैंने जितनी भी प्रॉब्लम्स कंसिडर की थी, वेदर इट इज ऑफ द सिंपल इंटरेस्ट और द कंपाउंड इंटरेस्ट, उसमें द रेट ऑफ द इंटरेस्ट रिमेन द सेम, इट रिमेन द फिक्स थ्रू आउट द ईयर्स दैट आई हैव कंसिडर्ड. इनफैक्ट मैंने कंपाउंड इंटरेस्ट की जितनी भी प्रॉब्लम्स कंसिडर की है, वहां पर रेट ऑफ द इंटरेस्ट मेरे पास में सेम रहता है फॉर ईच ईयर. ऑल्दो मेरे पास में कैलकुलेशन में चेंज कब आता है, मैंने कंसिडर द इफेक्टिव रेट ऑफ द इंटरेस्ट. बट यहां पर मेरे पास में क्या, रेट ऑफ द इंटरेस्ट इज वेरिएबल एंड इट इज चेंजिंग विद ईच ईयर. आप देख भी सकते हैं पहले साल में रेट ऑफ द इंटरेस्ट कितना था, 3% था. उसके नेक्स्ट ईयर रेट ऑफ द इंटरेस्ट 4% हो गया. उसके नेक्स्ट ईयर रेट ऑफ द इंटरेस्ट कितना हो गया, 5% हो गया. मुझसे पूछा क्या गया, मुझसे पूछा गया फाइंड द सम ऑफ द मनी डिपॉजिटेड बाय द पर्सन. इनिशियली उसने जो मनी डिपॉजिट की थी उसका मुझसे वैल्यू पूछ रहा है. बेसिकली ही इज आस्किंग व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द पी, दैट इज माय प्रिंसिपल की मुझसे वो वैल्यू पूछ रहा है. तो लेट अस फर्स्ट सॉल्व दिस प्रॉब्लम यूजिंग द कन्वेंशनल अप्रोच, यूजिंग द ट्रेडिशनल अप्रोच. व्हाट द क्वेश्चन, हाउ द क्वेश्चन कैन बी सॉल्व यूजिंग द फॉर्मूला. सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज जो आपको ध्यान में रखने की है, जब भी मेरे पास में कंपाउंड इंटरेस्ट की बात की जाती है, वो मैं पहले भी देख चुका हूं, तो उसमें द प्रिंसिपल फॉर द न्यू ईयर विल बी द अमाउंट फॉर द प्रीवियस ईयर. तो बेसिकली व्हाट माय अप्रोच विल बी, इसकी मेरी बेसिक अप्रोच क्या रहेगी, पहले मैं क्या कंसिडर करूंगा, लेट अस कंसिडर जो मैंने अमाउंट डिपॉजिट किया है और माई प्रिंसिपल डेट इज पी. वो कोई भी मेरे पास में अमाउंट हो सकता है जिसकी मुझे वैल्यू फाइंड आउट करनी है. पहले ईयर मेरे पास में क्या होगा, पहले साल रेट ऑफ द इंटरेस्ट इज 3%. तो मैं इजिली कैलकुलेट कर सकता हूं बिकॉज फॉर द फर्स्ट ईयर सिंपल इंटरेस्ट इज इक्वल टू द कंपाउंड इंटरेस्ट. सो आइदर वे यू कैलकुलेट यू बी गेटिंग द सेम वैल्यू, वेदर यू कंसिडर इट अ सिंपल इंटरेस्ट और यू कंसिडर इट द कंपाउंड इंटरेस्ट, बिकॉज पहले साल दोनों वैल्यू सेम होती है. नेक्स्ट मुझे क्या कैलकुलेट करना है, नेक्स्ट ईयर की कैलकुलेशन के लिए मुझे प्रिंसिपल सेम नहीं रखना पड़ेगा. आई कांट कंसिडर इट एज पी. व्हाई, बिकॉज इन केस ऑफ द कंपाउंड इंटरेस्ट जो मेरे पास में नया प्रिंसिपल होगा वो अमाउंट होगा प्रीवियस ईयर का. तो मुझे पहले साल में जो 3% पे मैंने कैलकुलेशन की है इंटरेस्ट की, वो प्रिंसिपल में एड करना पड़ेगा. That will be giving me the amount. Next year उस amount को principal consider करना पड़ेगा और 4% पे उसकी calculation करनी पड़ेगी. फिर मुझे amount calculate करना पड़ेगा कैसे, principal plus the interest that I have calculated using the 4%. तीसरे year में जब मैं enter करूंगा, when I'm considering the value 4%, फिर मुझे क्या consider करना है, principal, that is the amount which I have calculated in the previous year. तो यही तो मेरे पास में फंडा था. This was the concept of the calculation in case of the compound interest. The amount in the new year is the principal in the new year is the amount of the previous year. Iska basic ek formula bhi hota hai, ek direct formula bhi hai, which is very handy while solving the problems, and I would recommend you to advisable hai ki is formula ko aap directly memorize bhi kijiye, because bahut jagah ye directly use bhi ho sakta hai. What the formula basically is ki agar mere paas mein given hai rate of the interest for first year, first year ke liye mere paas mein if the rate of the interest is R1%, नेक्स्ट ईयर के लिए मेरे पास में अगर रेट ऑफ द इंटरेस्ट है, मीन सेकंड ईयर के लिए, दिस इज माय सेकंड ईयर व्हिच आल्सो हैपेंस टू बी माय नेक्स्ट ईयर, उसके लिए मेरे पास में R2% है. नेक्स्ट थर्ड ईयर के लिए मेरे पास में अगर रेट ऑफ द इंटरेस्ट मेरे पास में R3% एंड सो ऑन टिल एन ईयर्स. तो व्हाट विल बी द अमाउंट, व्हाट विल बी द टोटल अमाउंट एट द एंड ऑफ द एन ईयर्स. सो इट विल बी अमाउंट ए विल बी इक्वल टू पी व्हिच इज माय प्रिंसिपल, दैट इज द सम ऑफ द मनी व्हिच इज डिपॉजिटेड इन द फर्स्ट ईयर. 1 plus R1 upon 100 multiplied by 1 plus R2 upon 100 multiplied by 1 plus R3 upon 100 and so on till 1 plus RN upon 100.
तो ये मेरे पास में डायरेक्ट फॉर्मूला है. ऑल यू नीड टू डू इज सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज टू कैलकुलेट योर फाइनल आंसर. यहां पर मुझे क्या गिवन है, यहां मुझे वैल्यू गिवन है अमाउंट की, दैट इज 2249.52. 2249.52 पी आपने कैलकुलेट करनी है. बात कितने साल की गई है, 3 साल की गई है. मींस R1, R2 और R3. सो 1 प्लस R1 की वैल्यू कितनी है, सेइंग दैट द रेट ऑफ द इंटरेस्ट इज 3% फॉर द फर्स्ट ईयर. सो इट विल बी 3/100. नेक्स्ट फॉर द सेकेंड ईयर इट इज 4%. तो R2 की वैल्यू कितनी है, इट इज 4/100. R3 की वैल्यू कितनी है, फॉर द थर्ड ईयर इट इज 5%. सो इट विल बी 5/100. So this can be easily solved to get the value of the P. What will be the value of the P? It will be equal to 2249.52 divided by, this will be 1.03 into 1.04 into 1.05. Obviously this looks like a very tedious problem. बहुत ही ज्यादा hectic है. It will take a longer period of time. But if you calculate it, it will be equal to ₹2000. थोड़ी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है, ऑब्वियसली लॉट ऑफ कैलकुलेशंस नीड टू बी डन, बट एट द एंड ऑफ द टाइम व्हेन यू कैलकुलेट इट द वैल्यू कम्स आउट इक्वल टू 2000. सो योर सम ऑफ द मनी विच इज डिपॉजिटेड बाय द पर्सन एट द बिगनिंग ऑफ द 3 years इज ₹2000. नेक्स्ट लेट अस कंसीडर द सेम प्रॉब्लम बाय द यूज ऑफ द इफेक्टिव रेट ऑफ द इंटरेस्ट. जो हम ऑलरेडी कंसिडर कर चुके, जो हमने फॉर्मुला भी देखा था, दैट इज फॉर एनी 2 years. इफ द रेट ऑफ द इंटरेस्ट इज 8% एंड B%, देन द इफेक्टिव रेट ऑफ द इंटरेस्ट विल बी नथिंग बट A प्लस बी प्लस ए बी अपॉन 100. वहां पर क्या था, वहां पर A इज इक्वल टू B था. यहां पर मेरे पास में क्या है, A इज नॉट इक्वल टू B. सिर्फ यही डिफरेंस है. ऑल आई नीड टू डू इज जस्ट पुट द वैल्यूज इन द फॉर्मूला. तो दूसरी अगर मैं अप्रोच देखता हूं, व्हाट द अप्रोच विल बी, मेरे पास में फर्स्ट ईयर के लिए कितना है 3% और सेकेंड ईयर के लिए मेरे पास कितना है 4%. फॉर तो अगर मैं कंसिडर करता हूं पहले 2 साल के लिए, वॉट विल बी द इफेक्टिव रेट ऑफ द इंटरेस्ट, इट विल बी A प्लस बी प्लस ए बी अपॉन 100, दैट इज 3 + 4 + 3 × 4/100. So this will be 7.12%. This is my effective rate of the interest for the first 2 years while I am doing the calculations for the compound interest. अगर simple interest की बात हो तो मैं सिर्फ add करता, interest on interest ये वाला factor मेरे पास में नहीं आता. ये चीज जो है ये नहीं आता. ये क्यों calculation में आ रहा है, because of the compound interest. क्योंकि उसमें मुझे interest principal पे तो मिलेगा ही मिलेगा, प्लस जो प्रीवियस ईयर का मेरे पास में इंटरेस्ट था उसके ऊपर दोबारा इंटरेस्ट लग के मिलता है. दैट इज द रीजन ये मेरे पास में ए बी अपॉन 100 का टर्म आता है. ये मैं ऑलरेडी कंसीडर कर चुका हूं, देख चुका हूं मैं ये. नेक्स्ट ये तो पहले 2 साल के लिए आ चुका है. तीसरे साल में मेरे पास में रेट ऑफ द इंटरेस्ट कितना है, इट इज इक्वल टू 5%. तो नेक्स्ट ईयर मुझे कैलकुलेशन में कंसिडर करना पड़ेगा 7.12% एंड 5% विच इज फॉर द थर्ड ईयर. अगेन आई विल बी यूजिंग द सेम फॉर्मूला, ए प्लस बी प्लस ए बी अपॉन 100. सो इट विल बी 7.12 प्लस 5 प्लस 7.12 इंटू 5 डिवाइडेड बाई 100. सो दिस विल बी 7512.12 प्लस दिस कम्स आउट टू बी 0.356. एड अप अगर मैं इसको करता हूं, दिस विल बी 12.4567 एंड दिस विल बी 6. सो दिस कम्स आउट टू बी 12.476%. सो दिस विल बी माई इफेक्टिव रेट ऑफ द इंटरेस्ट एट द एंड ऑफ द 3 years. तो मेरे पास में क्या कंसिडर वैल्यू दे रखी है, दिस इज माई वैल्यू फॉर द अमाउंट और मेरे पास में ये कितना है 12.46%, दैट इज द रेट ऑफ द इंटरेस्ट एट द एंड ऑफ द 3 years. मैंने क्या किया, इफेक्टिव कंसिडर कर लिया. तो बेसिकली मेरे पास में 100% क्या होता है, दैट इज माई प्रिंसिपल. अमाउंट कितना होगा, 100% तो होगा ही होगा, प्लस 12.476% जो मेरे पास में रेट ऑफ इंटरेस्ट था. तो बेसिकली माय अमाउंट विल बी 100% प्लस 12.476%, व्हिच इज नथिंग बट 112.476%. दैट इज माय परसेंटेज ऑफ द अमाउंट व्हिच इज रियलाइज्ड ऑन माय प्रिंसिपल. सो 12.476% दैट इज इक्वलेंट टू 2249.52. उसकी वैल्यू मुझे गिवन है, दैट इज इक्वल टू 2249.52. पूछा क्या गया है, द सम ऑफ द मनी डिपॉजिटेड बाय द पर्सन मींस वैल्यू ऑफ द प्रिंसिपल व्हिच इज द 100%. तो मुझे 100% पे वैल्यू कैलकुलेट करनी है. सो जस्ट आई नीड टू डू द क्रॉस मल्टीप्लिकेशन. 112.476% ऑफ द प्रिंसिपल इज इक्वल टू अमाउंट ऑफ 2249.52. 100% ऑफ द प्रिंसिपल विल बी प्रिंसिपल इटसेल्फ. उसकी वैल्यू कैसे आएगी, बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, दैट इज 2249.52 × 100 डिवाइडेड बाय
112.476. If you calculate this, this comes out equal to rupees 2000, which is same which I have calculated using the longer approach, which I have calculated using the formula. So either way you calculate, you'll be getting the same answer, but it depends upon you how the way you solve this problem. In this step, you can easily say that you have saved a lot of time as compared to this, because solving this is a tedious task, it's a very complex task. So I will be advising you to always do any type of problem of the compound interest by the approach of the effective rate of interest. Hello friends. अभी आपने जो वीडियो देखा, that is just a part of our complete course. हमने अपने कोर्स में सभी सब्जेक्ट्स के सारे टॉपिक्स को कवर किया है, और वीडियोस के साथ इसमें मिलते हैं आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस, मॉक टेस्ट और ऑल इंडिया लाइव टेस्ट. And students, हमारे entire course को buy करने के लिए you can either call or WhatsApp on the number provided in the link below. And हमारी और भी वीडियोस आने वाली हैं, तो उनकी notifications पाने के लिए do subscribe to our channel Exam Formula. Happy learning!